मैं डिस्टेंस से गाड़ी लेकर मैं जैसे स्किप कर रहा था, सामने कुछ बंदे दिखते हैं एंड उसके पास भी गाड़ी होता है, उस पे था 4 बंदे। क्या मैं इनको मार पाता हूँ ये देखना, थोड़ा सा स्कोप करता हूँ। यहाँ पर मैंने 3 नॉक तो निकाल लेते हैं। बच्चा इसका आखिरी टीममेट जिसके पास होता है शॉटगन, और शॉटगन तो पता है कि कितना पावरफुल गन होता है। अगर इसको मार दिया ना तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना। आप देखो बंदों को कैसे मारते हैं।